चले देखते हैं कौन सा मुल्क का लड़का इस खतरनाक गेम को जीतेगा, उसे $5 लाख का नाम दिया जाएगा। मुझे तो लगता है पाकिस्तान का लड़का इस गेम को जीत जाएगा, पर उससे देखने से पहले इस पिक्चर और वीडियो के लाइक और सब्सक्राइब करिए। वो बंद करें सच्चा मुसलमानों का कमेंट में बताना आप हिंदू हो या मुस्लिम। लास्ट में तो पाकिस्तान का लड़का इस खतरनाक गेम को जीत जाता है।